नमस्कार, योगा गुरुजी चैनल में आपका स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करेंगे माइग्रेन के बारे में। माइग्रेन आप कैसे क्योर कर सकते हैं थ्रू द योगा। बहुत सिंपल थिंग्स हैं, आप 100% कर सकते हैं क्योर। देखिए, जब भी हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीजन लेवल की प्रॉब्लम होती है, जब भी आपका ब्रेन, आपके दिमाग में जो सामने वाले इस समय प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स होता है, जब भी वो अनबैलेंस रहता है या बहुत सारे ऐसे आपको अंदर दिमाग में चेंजेस होते हैं, जब भी इसका मेन प्रॉब्लम यही है कि जब आपका ऑक्सीजन प्रॉपर तरीके से आपके दिमाग में सर्कुलेट नहीं होता है, आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ता है, माइग्रेन होता है। जो भी आप डिजीज़ ब्रेन से रिलेटेड, सर में दर्द होना, ये सब चीज़ इससे रिलेटेड है। तो अभी जो हम इस वीडियो में बनाएंगे, आपको एंग्जाइटी, माइग्रेन, हेडेक, स्ट्रेस, आप जो भी बोल लो, इससे क्योर हो जाएगा। सो फर्स्ट आपको ये करना है, सिंपल ऐसे बैठना है और फोकस लगाना है अपने अंदर, आंख बंद करके किसी भी एक शांति सी प्लेस में। प्रेफर करें कहीं भी योगा स्टूडियो में जाकर ही ये सब करने का, किसी भी गुरु के पास। अगर आपके पास योगा सेंटर नहीं है, आप घर पे करना चाहते हैं तो घर पे ऐसे कर सकते हैं। ऐसे सिंपल बैठना है। टेक ए 5 टाइम डीप ब्रीथ, पर बहुत फास्ट नहीं, ऐसे नहीं। जैसा ब्रीदिंग हमारा चल रहा है ना, वैसे ही लेना है, बस उसको लंबे समय तक लेना है। कैसे? इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल। इसको 5 टाइम करना है। उसके बाद राइट नोस्ट्रल को क्लोज करना है, लेफ्ट नोस्ट्रल से 7 टाइम इनहेल, डीप ब्रीदिंग। कैसे? और लेफ्ट से ही एक्सेल करना है। लेफ्ट से इनहेल और लेफ्ट से ही एक्सेल करना है। ये अनुलोम विलोम नहीं है, ठीक है? नाड़ी शुद्धि का सीक्वेंस है। डीप ब्रीथ करनी है। 5 सेकंड में इनहेल, 5 सेकंड में एक्सेल, ऐसे करना है। फिर राइट साइड से भी लेफ्ट नोस्ट्रल को क्लोज करना है, राइट साइड से भी सेम चीज, 7 टाइम। देखिए, इससे क्यों सही होता है। जब भी आपके अंदर ऐसा प्रॉब्लम होता है ना, तो आपके ब्रीदिंग सीक्वेंस खराब हो जाते हैं। आपका ब्रीदिंग प्रॉपर वे में नहीं चल रहा होता है। तो आप सोचिए, पहले के समय में क्या होता था, घर में जब भी हम टीवी देखते थे, पिक्चर देखते थे, तो हमारे छत पे एक एंटीना हुआ करता था, और जब भी पिक्चर क्लियर नहीं आ रही होती थी तो हम एंटीना को घुमाते थे और फिर हमारी पिक्चर क्लियर आ जाती थी। तो वैसे ही जब हम शांति से बैठ के एक जगह पे अपने ब्रीदिंग को ध्यान लगाते हैं ना, तो हमारे दिमाग का एंटीना सही डायरेक्शन में आता है। जब भी हेडेक, माइग्रेन सब होता है, तो हमारा एंटीना जो अंदर का है वो गलत डायरेक्शन में हो गया होता है, इसलिए होता है। तो सेम जो हम वहाँ पे करते थे, सेम अप्लाई हमारे बॉडी के अंदर करनी है। हमारी लाइफ ऐसे भी जो है 80% हमारे पास नहीं है। हम इनहेल करते हैं, एक्सेल करते हैं, पर इनहेल एक्सेल कहाँ से आ रहा है? एक पेड़ से आ रहा है। तो हमारी लाइफ जो है पेड़ पे टंगी हुई है। तो जो इनहेल और एक्सेल हमारा प्रॉपर हो रहा है ना, इसको हमेशा ध्यान से करें। हमेशा आँख को बंद रखें, पॉजिटिव थॉट रखें, निगेटिव वाइब्स पास में नहीं आने दें और शांति से बैठ के इस चीज़ को करें। यही आपकी लाइफ है। शांति से हमेशा बैठ के सुबह एवरी डे हाफ एन आवर आप ब्रीदिंग करें। ये प्रॉब्लम 100% आपका क्योर हो जाएगा। सो सेकेंड वन, फर्स्ट आपका राइट से इनहेल, एक्सेल, लेफ्ट से इनहेल, एक्सेल, 7 टाइम। थर्ड क्या है? राइट से आपने इनहेल किया, लेफ्ट से एक्सेल, राइट से इनहेल, लेफ्ट से एक्सेल, राइट से इनहेल, लेफ्ट से एक्सेल, ऐसे ही फिर लेफ्ट से इनहेल, राइट से एक्सेल, लेफ्ट से इनहेल, राइट से एक्सेल, कंटिन्यू। फिर अनुलोम विलोम, राइट से इनहेल, लेफ्ट से एक्सेल, लेफ्ट से इनहेल, राइट से एक्सेल, ऐसे करना है आपको। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद आपका आता है भस्त्रिका। भस्त्रिका कैसे? आप अगर हाई बीपी है तो नहीं करेंगे, ठीक है?
अगर आप बीपी नहीं है तो आप कर सकते हैं। इनहेल, आप अगर और आपके पास स्टेमिना और ज़्यादा कर सकते हैं तो आप इसको फास्ट भी कर सकते हैं। और इसके साथ साथ एवरीडे मॉर्निंग में आप मुंह में पानी लें और चेहरे पे खूब सारा पानी का छींटा मारें। आपको डे 1 से इसका इम्प्रूवमेंट चालू हो जाएगा और 1 मंथ में 100% क्योर हो जाएगा। इसके लिए कोई भी ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सो धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए। सो प्लीज़ लाइक, कमेंट्स, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।